हेलो फ्रेंड्स, सत श्री अकाल सारिआं नूं। मैं तुहाडा अज पंजाब क्लासेस दे विच स्वागत करदी हां। पंजाब क्लासेस दे प्लेटफॉर्म दे उत्ते मैं अज तुहाडे लई इंग्लिश पैडागोजी दा एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक लैंग्वेज स्किल्स ओ लैके तुहाडे सामने आई हां। इंग्लिश पैडागोजी, इंग्लिश पैडागोजी तुसीं किसे भी पेपर दी गल कर लो, किसे भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम दी गल कर लो, तां उहदे विच इक जिहड़ा तुहाडा सब्जेक्ट इंग्लिश आंदा, उहदे विच इंग्लिश पैडागोजी कंपलसरी सब्जेक्ट है, ओ आएगा ही आएगा। ठीक है, तुसीं पीएसटेट 1 की गल करो, पीएसटेट 2 की गल करो, एसटेट की गल करो, एचटेट की गल करो, सीटेट की गल करो, या होर भी कोई भी एग्जाम तुसी ले लो, उहदे विच इंग्लिश पैडागोजी जिहड़ी है वो आंदी ही आंदी है। जे मैं पीएसटेट 1 की गल करिए तो उहदे विच 15 मार्क्स की जिहड़ी अपनी इंग्लिश पैडागोजी आंदी है। तो उहदे विचों जे मैं इस टॉपिक की गल करा तो जिहड़े भी मैं पुराने अपना जिहड़े पेपर्स है उन्होंने स्टडी किया है, उहदे अकॉर्डिंगली 2 या 3 मार्क्स जिहड़े है, ये कह लिए कि 2 या 3 क्वेश्चन इस टॉपिक के विचों आते ही आते हैं। इस तो इलावा असीं तुहाडे लई होर इनिशिएटिव करन जा रहे हैं, जिहड़े भी अपने 2011 तो लैके 2021 तक के अपने पेपर होए है, उन्होंने सारिया के एमसीक्यूज नूं आपां, उन्होंने इंग्लिश पैडागोजी के एमसीक्यूज नूं आपां, उन्होंने भी आपां इस प्लेटफॉर्म से लैके आवेंगे, उन्होंने विच भी आपां उन्होंने डिस्कशन जिहड़ी है करांगे। चलो थोड़ा ज्यादा टाइम ना बर्बाद करते हुए आप अपने टॉपिक ते आने हैं। आप स्टार्ट करन जा रहे हैं लैंग्वेज स्किल। लैंग्वेज स्किल पहला शुरू करने तो पहला आप गल करिए लैंग्वेज की, लैंग्वेज हुंदी की है। वैसे तो चलो एक कोई दसन या पूछने वाली गल नहीं है, लेकिन फिर भी आप गल करिए कि लैंग्वेज है की है। लैंग्वेज इज वन ऑफ द मीन्स ऑफ कम्युनिकेटिंग आर थॉट्स, फीलिंग्स, इमोशंस, डिजायर्स, आइडियाज एंड attitudes, making use of voluntarily produced system of arbitrary vocal sounds or written symbols. ਇਹ ਤਾਂ ਚਲੋ ਇੱਕ ਗੱਲ ਹੋ ਗਈ ਡੈਫੀਨੇਸ਼ਨ ਦੀ, ਜਾਂ ਕਹਿ ਲਈਏ ਕਿ ਆਪਾਂ ਇੱਕ ਟੈਕਨੀਕਲ ਲੈਂਗੁਏਜ ਵਿੱਚ ਉਹਨੂੰ ਲਿਖਿਆ। ਸਿੰਪਲ ਜੀ ਭਾਸ਼ਾ ਵਿੱਚ ਕੀ ਹੈ, ਕੀ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਮੀਨਸ ਆਫ ਕਮਿਊਨੀਕੇਟਿੰਗ। ਲੈਂਗੁਏਜ ਕੀ ਹੈ, ਲੈਂਗੁਏਜ ਉਹ ਮੀਨਸ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਕਿ ਆਪਾਂ ਆਪਣੀ ਫੀਲਿੰਗਸ ਨੂੰ, ਆਪਣੇ ਡਿਜ਼ਾਇਰਸ ਨੂੰ, ਆਪਣੇ ਆਈਡੀਆਜ਼ ਨੂੰ ਐਕਸਪ੍ਰੈਸ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਐਕਸਪ੍ਰੈਸ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਦੂਜੇ ਦੇ ਆਈਡੀਆਜ਼ ਨੂੰ ਸੁਣਦੇ ਹਾਂ। ਮੀਨਸ ਕਿ ਆਪਣੀ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲਬਾਤ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਜਾਂ ਆਪਾਂ ਆਪਣੀ ਜਿਹੜੀ ਫੀਲਿੰਗਸ ਨੂੰ, ਆਪਣੀ ਆਈਡੀਆਜ਼ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਆਪਾਂ ਜ਼ਾਹਿਰ ਕਰਨਾ ਹੈ ਉਹ ਕਿਹਦੇ ਥਰੂ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਉਹਦਾ ਇੱਕ ਮੀਡੀਅਮ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਲੈਂਗੁਏਜ। ਲੈਂਗੁਏਜ ਦੇ ਥਰੂ ਹੀ ਜਿਹੜਾ ਆਪਾਂ ਆਪਣੀ ਆਈਡੀਆਜ਼ ਔਰ ਫੀਲਿੰਗਸ ਨੂੰ ਐਕਸਪ੍ਰੈਸ ਕਰ ਪਾਉਂਦੇ ਹਾਂ। ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਇਹੀ ਕਿਹਾ ਗਿਆ ਕਿ ਇਟ ਇਜ਼ ਅ ਮੀਨਸ ਆਫ ਕਮਿਊਨੀਕੇਟਿੰਗ ਆਰ ਥੋਟਸ, ਫੀਲਿੰਗਸ, ਇਮੋਸ਼ਨਸ, ਡਿਜ਼ਾਇਰਸ, ਆਈਡੀਆਜ਼, ਐਟੀਟਿਊਡ। ਇੱਕ ਹੋਰ ਗੱਲ ਕਹੀ ਹੈ ਮੇਕਿੰਗ ਯੂਜ਼ ਆਫ ਵਲੰਟਰਲੀ ਪ੍ਰੋਡਿਊਸਡ ਸਿਸਟਮ। ਵਲੰਟਰਲੀ ਪ੍ਰੋਡਿਊਸਡ ਸਿਸਟਮ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਇੱਕ ਆਪਣੇ ਸਪੀਚ ਔਰ ਆਪਣੀ ਜਿਹੜੀ ਆ ਰਾਈਟਿੰਗ ਦੇ ਥਰੂ ਆਪਾਂ ਉਹਨੂੰ ਐਕਸਪ੍ਰੈਸ ਜਿਹੜਾ ਆ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਹੁਣ ਲੈਂਗੁਏਜ ਵਾਸਤੇ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਲੈਂਗੁਏਜ ਸਕਿੱਲ ਦੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਆਪਣਾ ਟੌਪਿਕ ਸੀ ਲੈਂਗੁਏਜ ਸਕਿੱਲ। ਲੈਂਗੁਏਜ ਸਕਿੱਲ ਕੀ ਹੈ, ਸਕਿੱਲ ਸਕਿੱਲ ਮੀਨਸ ਕਿ ਕਿਸੇ ਚੀਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਣਾ ਜਿਹੜਾ ਆਪਣੀ ਅਬਿਲਿਟੀ ਜਿਹੜੀ ਹੋ ਗਈ ਉਹ ਆਪਣੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਸਕਿੱਲ। ਲੈਂਗੁਏਜ ਸਕਿੱਲ ਕੀ ਹੈ, ਲੈਂਗੁਏਜ ਸਕਿੱਲ ਜਿਹੜੀ ਹੈ, ਲੈਂਗੁਏਜ ਸਕਿੱਲ ਰੈਫਰਸ ਟੂ ਦਾ ਅਬਿਲਿਟੀ ਟੂ ਯੂਜ਼ ਅ ਲੈਂਗੁਏਜ। ਇਹ ਉਹ ਅਬਿਲਿਟੀ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਕਿ ਆਪਾਂ ਲੈਂਗੁਏਜ ਨੂੰ ਯੂਜ਼ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਪ੍ਰੋਪਰਲੀ ਯੂਜ਼ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇਸ ਸਕਿੱਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਆ ਜਾਂਦਾ ਆ, ਲੈਂਗੁਏਜ ਕਿੱਥੋਂ ਹੋਏਗੀ, ਲੈਂਗੁਏਜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੇਖਿਆ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਆਸਪੈਕਟਸ ਆਏਗਾ। ਇੱਕ ਸਪੀਕਰ ਜੇ ਬੋਲ ਰਿਹਾ ਦੂਜਾ ਸਪੀਕਰ ਉਹਨੂੰ ਸੁਣ ਰਿਹਾ। ਜੇ ਆਪਾਂ ਰਿਟਨ ਲੈਂਗੁਏਜ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ, ਜੇ ਇੱਕ ਸਪੀਕਰ ਨੇ ਸੋਰੀ ਜੇ ਇੱਕ ਰਾਈਟਰ ਨੇ ਰਾਈਟ ਕੀਤਾ ਹੈ ਤੇ ਦੂਜਾ ਉਹਨੂੰ ਰੀਡ ਕਰ ਲਿਆ, ਉਹ ਫੇਰ ਹੀ ਆਪਾਂ ਕਹੀਏ ਨਾ, ਫੇਰ ਹੀ ਆਪਣੀ ਜਿਹੜੀ ਟ੍ਰਾਂਸਫਰਮੇਸ਼ਨ ਹੋਈ ਆਪਣੇ ਆਈਡੀਆਜ਼ ਦੀ, ਆਪਣੇ ਫੀਲਿੰਗਸ ਦੀ, ਆਪਣੀ ਡਿਜ਼ਾਇਰਸ ਦੀ। ਸੋ ਲੈਂਗੁਏਜ ਕੀ ਹੈ, ਲੈਂਗੁਏਜ ਸਕਿੱਲਸ ਰੈਫਰਸ ਟੂ ਦੀ ਅਬਿਲਿਟੀ ਟੂ ਯੂਜ਼ ਅ ਲੈਂਗੁਏਜ ਪ੍ਰੋਪਰਲੀ। ਇਨ ਅਦਰ ਵਰਡਸ, ਦ ਲਰਨਰ ਸ਼ੁੱਡ ਬੀ ਫੁੱਲੀ ਪ੍ਰੋਫੀਸ਼ੀਐਂਟ ਇਨ ਦ 4 ਸਕਿੱਲਸ ਆਫ ਦ ਲੈਂਗੁਏਜ। ਕਿਹੜੀਆਂ ਸਕਿੱਲਸ ਹੈਗੀਆਂ ਆਪਣੀਆਂ, ਲਿਸਨਿੰਗ, ਸਪੀਕਿੰਗ, ਰੀਡਿੰਗ ਐਂਡ ਰਾਈਟਿੰਗ। ਦੀਜ਼ ਆਰ ਦ 4 ਸਕਿੱਲਸ ਆਫ ਦੀ ਲੈਂਗੁਏਜ ਐਂਡ ਦੀਜ਼ ਆਰ ਦ ਮੋਸਟ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਸਕਿੱਲਸ। ਅ ਪਰਸਨਸ ਅਬਿਲਿਟੀ ਟੂ ਕਮਿਊਨੀਕੇਟ ਡਿਪੈਂਡ ਔਨ ਦੀ ਪ੍ਰੋਫੀਸ਼ੀਐਂਸੀ ਆਫ ਲੈਂਗੁਏਜ ਸਕਿੱਲ। ਮੀਨਸ ਕਿ ਜੇ ਆਪਣਾ ਆਪਾਂ ਇਹਨਾਂ 4 ਸਕਿੱਲਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰੋਫੀਸ਼ੀਐਂਟ ਹੈਗੇ ਆ, ਇਹਨਾਂ 4 ਸਕਿੱਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਐਫੀਸ਼ੀਐਂਟ ਹੈਗੇ ਆ, ਤਾਂ ਹੀ ਜਿਹੜੀ ਆਪਣੀ ਜਿਹੜੀ ਲੈਂਗੁਏਜ ਹੈ ਉਹ ਆਪਣੀ ਹੋਰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵਧੀਆ ਹੋ ਸਕਦੀ। ਇੱਕ ਪਰਸਨ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਕਮਿਊਨੀਕੇਸ਼ਨ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਅਬਿਲਿਟੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਉਹ ਹੋਰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਡਿਵੈਲਪ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ। ਅਤੇ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ ਇਹਨਾਂ 4 ਸਕਿੱਲਸ ਦੀ ਲੈਂਗੁਏਜ ਸਕਿੱਲ। ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਯਾਦ ਰੱਖਣੀ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸਕਿੱਲਸ ਹੈਗੀਆਂ ਇਹ ਇੱਕ ਸੀਕੁਐਂਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚੱਲਦੀਆਂ, ਲਿਸਨਿੰਗ, ਸਪੀਕਿੰਗ, ਰੀਡਿੰਗ
एंड राइटिंग, लिसनिंग स्पीकिंग रीडिंग एंड राइटिंग। लैंग्वेज स्किल का जरा साइकोलॉजिकल सीक्वेंस है वह यही होंगे, लिसनिंग स्पीकिंग रीडिंग एंड राइटिंग। आप गल करते हैं, एक बच्चा जो जन्म लेंदा, एक बच्चे का जो जन्म होंगे तो वह सब तो पहला वह की देखता है, सब तो पहला वो स्किल शुरू होंगी है लिसनिंग की स्किल जी शुरू होंगी है। सब तो पहला वह सारों बोलता देखता है, उन्होंने सुनता है, उन्होंने सुन के ही हौली हौली वह कुछ जोड़े वर्ड्स है उन्होंने बोलना शुरू करता है। कि पहला वो स्किल आई लिसनिंग, उस तो बाद उन्हें हौली हौली की शुरू किया स्पीकिंग। ये अपन बेसिक जो स्किल्स हो गए जो अपनी प्राइमरी स्किल्स है। उस तो बाद जो एक एज तो बाद बच्चे आप स्टडी करवाना शुरू करते हैं तो हौली हौली बच्चा जोड़ा है रीड करना शुरू करता है तो राइटिंग करना शुरू करता है। राइटिंग आप कई बार कहने कि हाँ जी बच्चे ने तो पहला राइटिंग करना जी उन्हें अल्फाबैट सीख ले सी, या आप कह लिए कि वह स्क्रिबलिंग करता है। स्क्रिबलिंग जी राइटिंग नहीं आती, पेन पकड़ के वह ठीक है कुछ भी कर लेंद, लेकिन वह राइटिंग नहीं आता। राइटिंग का मतलब की है पर कि आप गल करिए कि जो मीनिंगफुली लिखना शुरू करता है वह स्टेज होगी राइटिंग की स्टेज। तो अपन फोर स्किल्स हो गई लिसनिंग स्पीकिंग रीडिंग एंड राइटिंग। लिसनिंग एंड रीडिंग, लिसनिंग एंड रीडिंग जी है ये अपन रिसेप्टिव स्किल्स होंगे, जो अपन कहने कि यह अपन पैसिव स्किल्स होंगे। रिसेप्टिव का रिसेप्टिव वर्ड कितों बनया, रिसेप्टिव वर्ड बनया रिसीव तो, किसी चीज न रिसीव करना। लिसनिंग की गल आप करिए आप किसी दूजे बंदे सुनते हैं, वो आइडियाज़ नूं वर्ड्स नूं आप रिसीव करते हैं, जो अपना वो मैसेज दे रहा उन्हूं आप रिसीव करते हैं। तो इसलिए ये कितों एक ही अपनी रिसेप्टिव स्किल है, ये पैसिव स्किल है। ये कुछ लिसनिंग कुछ नवा उन्हें इनवेंट नहीं किया, कुछ नवा उन्हें कोई वर्ड्स आइडियाज कुछ नहीं दिते, उन्हें जस्ट की किया सुनिया। इन द सेम सेंस आप गल करिए रीडिंग की, रीडिंग की है रीडिंग भी मैं क्या कि रिसेप्टिव स्किल है। रीडिंग क्यों रिसेप्टिव स्किल है कि देखा जाए रीडिंग का मतलब की है, एक बुक न पढ़ना, बुक कोई न्यूज पेपर या कोई भी चीज़ है तुम उठा के पढ़ते हो, वो कुछ नवा नहीं डालिया, जो कुछ वो लिखा हुआ उन्होंने ही पढ़ रहे हो, जो थोड़े को सामने दिता गया उन्होंने ही पढ़ रहे हो, तुम रिसीव कर रहे हो, तुम कुछ दे नहीं रहे रिसीव कर रहे हो। सो लिसनिंग और रीडिंग की है, लिसनिंग और रीडिंग रिसेप्टिव स्किल्स है, या आप गल करिए कि यह अपनी पैसिव स्किल है। तो उस तो बाद नैक्सट अपनी आ जाती है स्पीकिंग एंड राइटिंग। स्पीकिंग एंड राइटिंग की है, स्पीकिंग एंड राइटिंग अपनी प्रोडक्टिव स्किल है, जिन्हों की आप एक्टिव स्किल भी कहते हैं और एक्सप्रेसिव स्किल भी कहते हैं। प्रोडक्टिव इतने आप गल की रिसीव की, इतने आप गल कर रहे हैं प्रोडक्टिव की। प्रोडक्शन होंगी है जो बंदा बोलेगा वो वर्ड्स न बोलेगा, मीनस कि अपने वो आइडियाज एक्सप्रैस करने कुछ वर्ड्स बोलेगा, सेंटेंसिस बोलेगा, या फिर राइटिंग भी इसी तरह है कि अपने आप एक्सप्रैस करने के कुछ वर्ड्स लिख रहा है या अपने कोई सेंटेंसिस लिख रहा है, कि वो की है वो प्रोडक्शन कर रहा है। इसलिए स्पीकिंग और राइटिंग की है ये प्रोडक्टिव स्किल है, एक्टिव स्किल है। एक्टिव स्किल क्यों कही आप, जिथे अपनी लिसनिंग और रीडिंग पैसिव स्किल सी उत्थे अपनी स्पीकिंग एंड राइटिंग एक्टिव स्किल है। क्यों, क्योंकि ये अपने माइंड वगैरह पूरा प्रॉपर एक्टिव होंगे, ये नहीं है कि उस आप एक्टिवली सुन नहीं रहे, उस भी आप एक्टिवली सुन रहे हैं। कहने का मेरा मतलब की है कि उतो डिफरेंट किदा है, क्योंकि ये वास्ते आप वर्ड्स न सेंटेंसिस क्रिएट करना है, क्रिएट आप कोई नवा नहीं लैके आना। कहने का मेरा मतलब है कि अपने आइडियाज़ में एक बार वर्ड्स देने हैं, वर्ड्स देने हैं। इसलिए ये जड़े आ एक एक्टिव स्किल है, एक्सप्रेसिव स्किल भी। इसका मतलब यही हो गया कि अपने विचारों नू एक्सप्रेस करना है, अपने विचारों नू एक्सप्रेस करने का मतलब है कि आप वर्ड्स और सेंटेंसिस नू बोलना या लिखना है। ये तो ओवरऑल हो गया कि ये फोर स्किल्स की है। इतों देखिए आप लिसनिंग, लिसनिंग की है, इट इज अ सिमेंटिक आस्पेक्ट ऑफ लैंग्वेज। सिमेंटिक, सिमेंटिक मीन्स की मीनिंग, अपने जड़े माइंड के नाल रिलेटेड हो गया, मीनिंगफुल हो गया। लिसनिंग सिमेंटिक आस्पेक्ट क्यों है, क्योंकि लिसनिंग स्किल ओही सही होगी ना जिदे विच आपां कुछ मीनिंगफुल सुन रहे हैं, कुछ मीनिंगफुल जिदा कोई ना कोई मीनिंग है, जिहड़ी कोई चीज़ आपां जिहदा कोई मतलब निकल रहा है उस चीज़ नूं सुन रहे हैं। इसलिए आपां कहने हैं कि लिसनिंग जिहड़ी है अपनी ये सिमेंटिक आस्पेक्ट है। स्पीकिंग की गल करिए, स्पीकिंग अपना
फोनेटिक एस्पेक्ट है, फोनेटिक। फोनेटिक मीन्स कितों की फोन्स को जड़ा है वर्ड बने आ, फोनेटिक। फोनेटिक की है स्पीकिंग दे विच आप वर्ड्स नू यूज करते हैं, आप साउंड यूज करते हैं ना, स्पीकिंग दे विच साउंड नू ही आप प्रोड्यूस कर रहे हैं, वो साउंड जड़े आ वो फोन्स जड़े आ वो कड़े एस्पेक्ट आप कहने फोनेटिक एस्पेक्ट। रीडिंग, रीडिंग फोनेटिक कम ग्राफिक। फोनेटिक इतों रिलेटेड हो गया कि फोन साउंड से नाल रिलेटेड है, और ग्राफिक, ग्राफिक मीनस कि जिन्हों आप देख सकते हैं जिड़े कि अपने ग्राफ के नाल रिलेटेड है। तो रीडिंग के फोनेटिक्स भी हो जाता है और ग्राफिक भी हो जाता है। किस तरह फोनेटिक और ग्राफिक हो जाता है, क्योंकि वो उत्ते कुछ जो वर्ड दिते हैं उन्होंने आप रीड करा, आप फोन उठावे मीनस कि फोन बोलेंगे, और ग्राफिक है कि आप रिटन फॉर्म के दिते हुए है। राइटिंग जड़ा है वो तो ऑब्वियसली है कि जब आप रीडिंग में लै लिया कि ग्राफिक एस्पेक्ट है, तो राइटिंग में तो आप सारा कुछ लिख के ही देना है, तो वो अपना की है ग्राफिक एस्पेक्ट है। ग्राफिक एस्पेक्ट का मतलब की है, ये एक तो अपनी ग्रामर वगैरह यूज होंगी है, प्रॉपर ग्रामर नू यूज करना है, उहदे विच क्लैरिटी होवे, है ना, वही राइटिंग स्किल अपनी सही हो सकती ना, कि ग्राफिक एस्पेक्ट है उस ग्रामर है, क्लैरिटी है, एक मीनिंग निकल रहा है कि जो आप लिख रहे हो तो मीनिंग निकल रहा है, फिर ही वो सही प्रॉपर राइटिंग स्किल है। दिस इज द बेसिस ऑफ द आवर लैंग्वेज स्किल। नाउ वी विल कम टू द नेक्स्ट टॉपिक, मीन्स की मेन टॉपिक लिसनिंग स्किल। हुन लिसनिंग स्किल की है, पहला भी आप गल की लिसनिंग मतलब कि जिहड़ी आप दूसरे के आइडियाज नू सुन रहे हैं, दूसरे के फीलिंग्स नू जिहड़े समझ रहे हैं सुन रहे हैं, वो अपनी हो गई लिसनिंग स्किल। इतने आप गल कर रहे हैं इट इज एन ओरल इनपुट, ध्यान दो इतने मैं ओरल बोलिया, ओरल इज डिफरेंट फ्रॉम ओरल, ए ओरल ते ए ओरल दे विच डिफरेंस है। इट इज एन ओरल इनपुट, ओरल इनपुट जिहड़े ए वाला ओरल दा मतलब की है जिहड़ा कि अपने ईयरस नाल रिलेटेड होंदा है, कि अपना जिहड़े ईयरस है वो कुछ साउंड नू रिसीव कर रहा है, वो अपना हो गया, वो अपना हो गया कि ओरल इनपुट है, कि ये ओरल इनपुट है कि रिसीव कर रहा है, इसलिए वो इनपुट है। विच इनवॉल्व्स अ सेंडर, अ मैसेज एंड अ रिसीवर। की मैं गल की थी, एक अपने को सेंडर है, एक मैसेज है, और एक अपने को रिसीवर है। लिसनिंग स्किल दे विच तीन एस्पेक्ट्स आ गए, सेंडर जिन्हें कि कोई गल या कोई फीलिंग या अपना कोई आइडिया एक्सप्रेस करना है, उन्हें उहदे कोल मीन्स कि है उहदे कोल एक मैसेज है, जिन्हों उन्हें मैसेज सेंडर ने अपने मैसेज नू एनकोड किया, उन्हें मैसेज नू एनकोड किया, और वो मैसेज डीकोड कर करेगा रिसीवर। सेंडर ने अपना मैसेज एनकोड किया, उन्हें डीकोड कौन करेगा, रिसीवर, रिसीवर उन्हें डीकोड कर रहा है। कहने का मतलब की है, जे मैं सिंपल जे एक लैंग्वेज तुम दसा, कहने का मतलब यह है कि जेड़ा सेंडर है उन्हें जे कोई अपना मैसेज डिलीवर किया, रिसीवर ने उहदे मीनिंग नू समझिया, उहदे मीनिंग नू समझिया तो मतलब कि उन्हें उन्हें डीकोड किया। ये अपना प्रोसैस हो जाता है अपने लिसनिंग स्किल दे विच। लिसनिंग स्किल दे विच ए ओरल इनपुट है जिहदे विच अपने इनवॉल्व हुंदे आ सेंडर, मैसेज और रिसीवर। लिसनिंग इज रिसीविंग लैंग्वेज थ्रू ईयर्स, ए वही गल हो गई जो आप इत्थे गल कर रहे हैं ओरल इनपुट दी। ओरल इनपुट की है कि ओ ईयर्स दे थ्रू जिहड़ी है लैंग्वेज नू रिसीव कर रहा है, लैंग्वेज नू ओ अडॉप्ट कर रहा है। लिसनिंग कम्स फर्स्ट इन द नैचुरल वे ऑफ लर्निंग अ लैंग्वेज। मैं पहला भी यही गल की कि लिसनिंग जिहड़ी है सब तो पहला अपनी स्टार्टिंग कित्थों हुंदी है, लैंग्वेज सीखने की स्टार्टिंग कित्थों हुंदी है, सब तो पहला अपनी स्टार्टिंग हुंदी है लैंग्वेज नू रिसीव करना ना, लैंग्वेज नू रिसीव कित्थों आपां करदे आ, थ्रू लिसनिंग, लैंग्वेज नू आपां सुनदे आ, फिर ही उहनू आपां उस तो बाद उहनू समझ सकदे आ, उस तो बाद उहनू आपां एक्वायर करदे आ या उहनू आपां लर्न करदे आ। जिद्दां कि मैं एग्जाम्पल दित्ती सी बच्चे दी, कि जदों बच्चे ने जन्म लिया तो उन्हें सब तो पहला नैचुरली जो उन्हें सीखा उन्हें की सीखा, उन्हें लिसनिंग सीखी, उन्हें सब तो पहला लिसनिंग की। उस तरह जो एक नैचुरल वे की लर्निंग की गल करिए तो उहदे विच सब तो पहला आती है लिसनिंग। स्पीच रिदम एंड प्रोनंसिएशन एटसेट्रा आर लर्न थ्रू लिसनिंग टू एप्रोप्रिएट लैंग्वेज मॉडल्स। हुण आपां अपने स्टूडेंट्स नू लैंग्वेज सिखानी है, कोई भी लैंग्वेज सिखानी है,
लैंग्वेज सिखानी है आपां उन्हां दे अगे ग्रामर दी बुक्स खोल के रख दिए या कुछ होर उन्हां दे सामने कोई ऑडियो वीडियो कोई जिहड़ी है विजुअल एड कोई लगा दित्ती कोई आपां चार्ट्स उन्हां नूं दिखा दित्ता जब तक आपां उन्हां नूं बोल के अपने स्टूडेंट्स नूं दसांगे उदों तक अपना स्टूडेंट उस पर्टिकुलर लैंग्वेज कोई भी लैंग्वेज है कोई भी चीज़ नूं समझ नहीं सकता उन्हों उस चीज़ नूं अंडरस्टैंड करवाने दे लई आपां नूं उन्हों उस चीज़ नूं सुनाना पएगा आपां कहीए आपां अपने स्टूडेंट नूं एबीसी लिखनी सिखाई एक मैं शुरुआत की गल कर रही हूँ कि आपां अपने स्टूडेंट नूं एबीसी लिखनी सिखाई एबीसी जदों तक आपां बच्चे नूं नाल बोलांगे नहीं कि आ ए है उदों तक बच्चा लिखना भी नहीं सीखेगा उन्हों लिखन दे लई पहला उन्हों आपां इनिशिएट करना पएगा पहला आपां उन्हों बोल के दसांगे इन द सेम सेंस ही आपां गल कीती कि लिसनिंग जिहड़ी है उहदे विच आपां कहीए कि हुण आपां किसे चीज़ की कोई रिदम सिखानी है कोई प्रोनंसिएशन सिखानी है प्रोनंसिएशन सिखानी है बच्चे नूं लिख के देण दे नाल बच्चे नूं प्रोनंसिएशन नहीं आएगी बच्चे नूं प्रोनंसिएशन कित्थों उहदी क्लीयर होएगी जदों उहनूं कोई बोल के दसेगा उहदा टीचर उहनूं बोल के दसेगा या फिर आपां गल कीती कि कोई लैंग्वेज मॉडल कोई भी आपां ऑडियो विजुअल इदां दा कोई मॉडल उहदे सामने दित्ता जिहदे तों उह सिख रिहा है जिहनूं उह सुन रिहा है उहनूं सुन के उहदी सही प्रोनंसिएशन किसे चीज़ की सही रिदम नूं उह सिखेगा फिर ही उह अगे उहनूं बोलण दे लायक बनेगा It develops the ability to recognize a subtle difference in sound. ability to recognize a subtle difference in sounds. ਕੀ ਕਹਿਣ ਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਕਿ sounds ਜਿਹੜੇ ਆ ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ ਹੁੰਦੇ ਆ ਉਹਨਾਂ sounds ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ difference ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਕਿਸੇ word ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਕਿਸੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਬੋਲਦੇ ਹਾਂ ਕਿਸੇ word ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਕਿਸੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਬੋਲਦੇ ਹਾਂ ਉਹ ਜਿਹੜਾ difference ਹੈ ਉਹ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਕਿੱਦਾਂ clear ਹੋਏਗਾ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਤਾਂ ਹੀ clear ਹੋਏਗਾ ਜੇ ਆਪਾਂ ਉਹਨੂੰ ਬੋਲ ਕੇ ਦੱਸਾਂਗੇ ਜੇ ਆਪਾਂ ਉਹਨੂੰ ਬੋਲ ਕੇ ਨਹੀਂ ਦੱਸਾਂਗੇ ਤਾਂ ਉਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਸਮਝ ਪਾਏਗਾ ਉਹਨੂੰ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਉਹਨੂੰ ਲਿਸਨ ਕਰਨਾ ਪਏਗਾ ਉਹਨੂੰ ਲਿਸਨ ਕਰੇਗਾ ਫਿਰ ਉਹਨੂੰ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਉਹ ਬੋਲਣਾ ਸਿੱਖੇਗਾ ਅੱਗੇ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਓਬਜੈਕਟਿਵਸ ਆਫ ਲਿਸਨਿੰਗ ਸਕਿੱਲ ਆਪਾਂ ਹੁਣ ਕਿਉਂ ਸਿਖਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਲਿਸਨਿੰਗ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਕੀ ਓਬਜੈਕਟਿਵਸ ਹੈ ਕੀ ਆਪਣੇ ਏਮਸ ਹੈ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਲਿਸਨਿੰਗ ਸਿਖਾਉਣ ਦੇ ਕਿਉਂ ਆਪਾਂ ਲਿਸਨਿੰਗ ਨੂੰ ਇੱਕ ਬੇਸਿਕ ਸਕਿੱਲ ਜਾਂ ਆਪਾਂ ਕਹੀਏ ਕਿ ਪ੍ਰਾਇਮਰੀ ਸਕਿੱਲ ਆਪਾਂ ਕਿਉਂ ਮੰਨਿਆ ਟੂ ਡਿਵੈਲਪ ਦ ਅਬਿਲਿਟੀ ਟੂ ਰਿਸੀਵ ਮੀਨਿੰਗ ਬਾਏ ਲਿਸਨਿੰਗ ਕਿ ਬੱਚੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਉਹ ਅਬਿਲਿਟੀ ਪਾਣੀ ਹੈ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਉਹ ਅਬਿਲਿਟੀ ਦੇਣੀ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਮੀਨਿੰਗ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਸੁਣ ਕੇ ਸਮਝ ਸਕੇ ਸੁਣ ਕੇ ਉਹਨੂੰ ਰਿਸੀਵ ਕਰ ਸਕੇ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੋ ਉਹਨੂੰ ਉਹ ਸੁਣ ਕੇ ਸਮਝ ਸਕੇ ਕਿ ਤੁਹਾਡਾ ਕਹਿਣ ਦਾ ਕਿਸੇ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਕੀ ਮਤਲਬ ਹੈ ਉਹ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਸਮਝ ਆਵੇ ਉਹ ਕਿੱਥੋਂ ਆਏਗੀ ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਉਹਦੀ ਲਿਸਨਿੰਗ ਸਕਿੱਲ ਨੂੰ ਡਿਵੈਲਪ ਕਰਾਂਗੇ ਉਹਦੀ ਲਿਸਨਿੰਗ ਸਕਿੱਲ ਡਿਵੈਲਪ ਕਰਨ ਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹੀ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਕਿਸੇ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਜਿਹਨੇ ਉਹਨੂੰ ਸੁਣਿਆ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਸੁਣ ਕੇ ਹੀ ਉਹਦੇ ਮੀਨਿੰਗ ਨੂੰ ਉਹ ਰਿਸੀਵ ਕਰ ਪਾਏ ਟੂ ਇਨਕਲਕੇਟ ਇੰਟਰਸਟ ਇਨ ਲੈਂਗੁਏਜ ਐਂਡ ਲਿਟਰੇਚਰ ਅਮੰਗ ਦਾ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਉਹੀ ਗੱਲ ਜਿਹੜੀ ਮੈਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕੀਤੀ ਕਿ ਆਪਾਂ ਕੋਈ ਵੀ ਚੀਜ਼ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਪੜ੍ਹਾਉਣ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ ਸਿਰਫ ਆਪਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੋਲ ਰਿਟਨ ਮਟੀਰੀਅਲ ਦੇ ਦੇਈਏ ਰਿਟਨ ਮਟੀਰੀਅਲ ਦੇ ਦਿੱਤਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬੋਲ ਕੇ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਦੱਸਿਆ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਪੜ੍ਹ ਲਓ ਕਿ ਚਲੋ ਆਪਾਂ ਇੱਕ ਵਾਰ ਮੰਨ ਲਈਏ ਕਿ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਥੋੜ੍ਹੀ ਬਹੁਤ ਲੈਂਗੁਏਜ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਆਪਾਂ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਇਹ ਗੱਲ ਕਹੀ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਪੜ੍ਹ ਲਓ ਕਿ ਉਹਦਾ ਇੰਟਰਸਟ ਉਸ ਟੌਪਿਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਣੇਗਾ ਨਹੀਂ ਇਹਦੇ ਓਪੋਜ਼ਿਟ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਉਸ ਟੌਪਿਕ ਨੂੰ ਜਾਂ ਉਹ ਪਰਟੀਕੁਲਰ ਜੋ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਸਿਖਾਉਣਾ ਚਾਹ ਰਹੇ ਹੋ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਉਸ ਟੌਪਿਕ ਨੂੰ ਬੋਲ ਕੇ ਆਪਣੇ ਸਟੂਡੈਂਟ ਨੂੰ ਦੱਸੋਗੇ ਬੋਲ ਕੇ ਉਹਨੂੰ ਸੁਣਾਓਗੇ ਤਾਂ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਉਹਦਾ ਇੰਟਰਸਟ ਜਿਹੜਾ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਪੈਦਾ ਹੋਏਗਾ ਤੇ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਇਹੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਕਿ ਉਹਦਾ ਬੱਚੇ ਦਾ ਇੰਟਰਸਟ ਜਿਹੜਾ ਇਨਕਲਕੇਟ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ ਲੈਂਗੁਏਜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਂ ਲਿਟਰੇਚਰ ਜੋ ਆਪਾਂ ਉਹਨੂੰ ਪੜ੍ਹਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਆਪਣੀ ਜਿਹੜੀ ਲਿਸਨਿੰਗ ਸਕਿੱਲ ਨੂੰ ਆਪਣਾ ਮੇਨ ਏਮ ਹੁੰਦਾ ਆ ਉਹਨੂੰ ਬੱਚੇ ਦੀ ਲਿਸਨਿੰਗ ਸਕਿੱਲ ਨੂੰ ਡਿਵੈਲਪ ਕਰਨਾ ਮੋਟੀਵੇਟ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਟੂ ਲਿਸਨ ਐਂਡ ਪਾਰਟਿਸਿਪੇਟ ਇਨ ਲਿਟਰੇਰੀ ਐਕਟੀਵਿਟੀਜ਼ ਜੋ ਵੀ ਲਿਟਰੇਰੀ ਐਕਟੀਵਿਟੀਜ਼ ਹੁੰਦੀਆਂ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਮੋਟੀਵੇਟ ਕਰਨਾ ਜੇ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਕਿ ਆਪਣੀ ਟੀਚਿੰਗ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਪਹਿਲਾ ਪ੍ਰਿੰਸੀਪਲ ਹੈ ਪਹਿਲਾ ਪ੍ਰਿੰਸੀਪਲ ਹੀ ਇਹੀ ਹੈ ਪ੍ਰਿੰਸੀਪਲ ਆਫ ਮੋਟੀਵੇਸ਼ਨ ਕਿ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਮੋਟੀਵੇਟ ਕਰਨਾ ਆਪਾਂ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਸਿੱਖਣ ਦੇ ਲਈ ਚੀਜ਼ ਦੇ ਬਾਰੇ ਉਹਨੂੰ ਅੰਡਰਸਟੈਂਡ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ ਕੋਈ ਵੀ ਟੌਪਿਕ ਕੋਈ ਵੀ ਲੈਂਗੁਏਜ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਸਿਖਾਉਣਾ ਹੈ ਤਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਮੋਟੀਵੇਟ ਕਰਨਾ ਪਏਗਾ ਤਾਂ ਕਿ ਉਹ ਉਹਨੂੰ ਉਹਨੂੰ ਮਤਲਬ ਕਿ ਐਕੁਆਇਰ ਕਰਨ ਦੀ ਜਾਂ ਲਰਨ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ ਉਹ ਤਿਆਰ ਹੋ ਸਕੇ ਤਾਂ ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਆਪਾਂ ਕੀ ਹੈ ਕਿ ਜੇ ਆਪਾਂ ਲਿਟਰੇਰੀ ਐਕਟੀਵਿਟੀਜ਼ ਵਿੱਚ ਉਹਨੂੰ ਪਾਰਟੀਸੀਪੇਟ ਕਰਵਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਉਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਬਾਰ ਬਾਰ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਉਹਨੂੰ ਮੋਟੀਵੇਟ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਕੀ ਹੈ ਮੋਟੀਵੇਟ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ ਬੱਚੇ ਦੀ ਲਿਸਨਿੰਗ ਸਕਿੱਲ ਨੂੰ ਡਿਵੈਲਪ ਕਰਨਾ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਇਹਦੀ ਵੀ ਇੱਕ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਦਿੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਜਿੱਦਾਂ ਆਪਾਂ ਪ੍ਰਾਇਮਰੀ ਕਲਾਸਿਸ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਤਾਂ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਨੋਰਮਲੀ ਆਪਣੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਇੱਕ ਸਟੂਡੈਂਟ ਜਿਹੜਾ ਆ ਜਾਂ ਟੀਚਰ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਬੋਲਦੀ ਹੈ
किसी भी चीज नू, और जिहड़े उहदे स्टूडेंट्स है बाकी ओह उहदे पिछे पिछे बोलदे है, पिछे पिछे बोलदे है, ओह एक रिदम दे विच कह लो, एक म्यूजिक दे नाल उस चीज नू बोलदे है, ते उहनां नू बोलन दे विच बहुत ज्यादा खुशी मिलदी है, उहनां दा इंटरस्ट उस चीज विच पैदा हुंदा है, ओह बड़े एक्टिवली उस चीज विच पार्टीसिपेट करदे है। कि आपां कहण दा मतलब कि आपां बच्चे नू मोटीवेट करना है ताकि ओह इस चीज नू एक्वायर कर सके। अगे अपने कोल आ जांदी है टाइप्स ऑफ लिसनिंग। टाइप्स ऑफ लिसनिंग, देयर आर टू टाइप्स ऑफ लिसनिंग। फर्स्ट वन इज डिस्क्रिमिनेटिव लिसनिंग एंड सेकंड वन इज कॉम्प्रिहेंसिव लिसनिंग। डिस्क्रिमिनेटिव लिसनिंग, डिस्क्रिमिनेटिव लिसनिंग का मतलब की है, जिदा कि आप गल की सी बच्चे की, ठीक है, बच्चे नू जो आप बोलना सिखाया, ठीक है, बच्चे नू आप बोलना सिखाया, बच्चे ने वर्ड्स नू बोलना सीखिया, वह पहला मम्मा पापा या कोई होर चीजा जो बोलता है, एक कह लो कि दो तीन साल की एज तक वह छोटे छोटे वर्ड जो बच्चा बोलता है, वह जो बोलता है वह किस तरह बोलता है उन्होंने मीनिंग नहीं पता होता, वह एग्जैक्ट मीनिंग तो नहीं सीखता, वह सिर्फ इमिटेट करता है, जो तुम उन्होंने बोल के दिखा रहे हो, जो तुम उन्होंने बोल के सुना रहे हो, वह उन्होंने ही बोलने की कोशिश करता है, वह थानू इमिटेट करके जोड़ा आ हौली हौली लैंग्वेज में बोलना सीखता है। वह वाली जी लिसनिंग होंगी है जिद कि बच्चे ने या मीनस कि जिद अपना लिसनर है उन्हें उन्हें मीनिंग नहीं पढ़िया, उन्हें थोड़े बोलने के ढंग में या बोलने वाली चीज़ में उन्हें इमिटेट किया, वो अपनी लिसनिंग होंगी है डिस्क्रिमिनेटिव लिसनिंग। और ओपोजिट कॉम्प्रीहेंसिव लिसनिंग। कॉम्प्रीहेंसिव लिसनिंग का मतलब है कि इतने अपनी आ जाती है जी अपनी लॉजिकली लिसनिंग जी हो गई, उत्थे जो तुम बोल रहे हो उत्थे जो लिसनर है वह मीनिंग पकड़ता है, वह मीनिंग उन्होंने क्लीयर होंगे, वह मीनिंग वह समझता है, ये सिर्फ लैंग्वेज में समझता है, ये लैंगुएज के मीनिंग समझता है कि इस पर्टिकुलर चीज़ का की मीनिंग है, क्यों जी चीज़ है ये मैंने बोली जा रही है, यदा कहने का मतलब की होएगा या की नहीं होएगा, थ्रू जो उस चीज़ को रिसीव करता है, सो वह अपनी हो जाती है कॉम्प्रीहेंसिव लिसनिंग। नैक्सट आप गल करिए स्पीकिंग स्किल की। लिसनिंग तो बाद जी आप सैकेंड गल की वो अपनी आ जाती है कि अपना जो सैकेंड स्किल है वो अपनी हैगी है स्पीकिंग स्किल। स्पीकिंग स्किल की है, स्पीकिंग स्किल मीनस की अपनी स्पीच नाल रिलेटेड हो गई। स्पीच मीनस ओरल रिप्रेशन, ओरल रिप्रेशन। उत्थे अपना लिसनिंग दे विच आप गल की सी ओरल दी, इत्थे आप गल की है ओरल दी कि ये अपनी स्पीच नाल रिलेटेड है, ये अपने बोलन दे नाल रिलेटेड है। इट इज प्रोडक्टिव और एक्सप्रेसिव स्किल। ये गल आप पहला भी कर चुके हैं कि जी स्पीकिंग है वो प्रोडक्टिव है और वो एक्सप्रेसिव स्किल है। की है कि यह अपने आइडियाज नू बोल के एक्सप्रेस करना, उन्हों आप कहने स्पीकिंग। डिवेलप एंड एनहांस देयर वोकैबुलरी। जो बच्चा बोलेगा बोलेगा वह न्यू वर्ड सीखेगा, उन्हें बोलने की ट्राई करेगा, वो जी वोकैबुलरी है ऑटोमैटिकली जी डिवेलप होएगी, ऑटोमैटिकली एनहेंस होएगी, वो न्यू न्यू वर्ड्स या न्यू न्यू सेंटेंसेस सीखेगा। एक्सप्रेस देयर फीलिंग और व्यूज। वही गल जी पहला भी आपां कीती कि स्पीकिंग स्किल है कि अपनी फीलिंग्स नू, अपने डिजायर्स नू, अपने आइडियाज नू, अपने व्यूज नू एक्सप्रेस करना। एक्सप्रेस करने का एक तरीका है स्पीकिंग। गेट फ्लूएंसी एंड प्रोफिशियंसी इन द लैंग्वेज। हुण आपां गल करिए कि आपां कहिए कि आपां अपने बच्चे नू सिखा दिता, आपां अपने बच्चे नू सिखा दिता, आपां नू ग्रामर रूल सिखा दिते, आपां नू लैंग्वेज दे वर्ड्स वोकैबुलरी का बहुत कुछ आपां नू सिखा दिता, लेकिन बच्चे ने उन्हूं बोल के उन्हूं ट्राई करन दी कोशिश नहीं की, बच्चे ने उन्हूं यूज करन दी कोशिश नहीं की, बच्चा उन्हूं यूज कर ही नहीं रहा, तो की वह उस लैंग्वेज विच प्रोफिशिएंट हो पाएगा? नहीं, वह कभी भी उस लैंग्वेज प्रोफिशिएंट नहीं हो पाएगा। किसी पर्टिकुलर चीज़ के विच प्रोफिशिएंट होने के लिए उन्हें यूज़ करना बहुत जरूरी है। जदों तक बच्चा उन्हें यूज़ नहीं करेगा, उन्हें सीखे मीनस कि प्रॉपरली जो यूज़ नहीं करेगा, तो वो ना तो फ्लूएंसी आएगी ना ही वो प्रोफिशिएंसी आएगी, कि वो एफिशिएंट उस चीज़ के विच हो ही नहीं सकता। जिदा कि आप गल करिए कि नॉर्मल अपने जिहड़े पंजाब के स्टूडेंट्स होंगे है उन्होंने जिहड़ा एक कह लो जिहड़ा उन्होंने स्पीकिंग की जी उन्हों का वे है, आप इंग्लिश जी बोलते हैं वो पंजाबी टच ज़्यादा होंगे। क्यों पंजाबी टच ज़्यादा है? क्योंकि उन्होंने वह जो इनवायरमेंट मिले बोलन के लिए, उही इनवायर जे उस पर्टिकुलर बच्चे तुसी एक पंजाबी कल्चर तो कढ़ के किसी दूसरे इंग्लिश कल्चर में ले जाते हो
ਤਾਂ ਉਹ ਉੱਥੇ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨਾਲ ਰਹਿ ਕੇ ਉੱਥੇ ਦੇ ਇਨਵਾਇਰਮੈਂਟ ਨਾਲ ਜਦੋਂ ਉਹ ਬਾਰ ਬਾਰ ਉਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਬੋਲੇਗਾ ਸੁਣੇਗਾ ਤਾਂ ਉਹ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਓਬਵੀਅਸਲੀ ਜਿਹੜਾ ਆ ਪ੍ਰੋਫੀਸ਼ੀਐਂਟ ਹੋ ਜਾਏਗਾ, ਉਹਦੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਟੋਨ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਉਹਦੇ ਅਕੋਰਡਿੰਗਲੀ ਚੇਂਜ ਹੋ ਜਾਏਗੀ। ਸੋ ਆਈ ਹੋਪ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਇਹ ਸਕਿੱਲਸ ਜਿਹੜੀ ਆ ਕਲੀਅਰ, ਲਿਸਨਿੰਗ ਔਰ ਸਪੀਕਿੰਗ ਸਕਿੱਲ ਦੋਨੋਂ ਕਲੀਅਰ ਹੋਣਗੀਆਂ। ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਥ੍ਰੀ ਮੇਨ ਐਲੀਮੈਂਟਸ ਔਨ ਸਪੀਚ। ਸਪੀਚ ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਕੁਛ ਬੋਲਦੇ ਹਾਂ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਣੇ ਤਿੰਨ ਮੇਨ ਐਲੀਮੈਂਟਸ ਹੁੰਦੇ ਆ ਜਿਹਦੇ ਉੱਤੇ ਆਪਣੀ ਸਪੀਚ ਡਿਪੈਂਡ ਕਰਦੀ ਹੈ। ਫਸਟ ਵਨ ਇਜ਼ ਸਟ੍ਰੈਸ, ਸੈਕਿੰਡ ਇਜ਼ ਪਿਚ, ਥਰਡ ਇਜ਼ ਇੰਟੋਨੇਸ਼ਨ। ਹੁਣ ਇਹ ਕੀ ਹੈ ਸਟ੍ਰੈਸ? ਪਹਿਲਾਂ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਸਟ੍ਰੈਸ। ਸਟ੍ਰੈਸ ਦਾ ਮਤਲਬ ਕੀ ਹੈ ਕਿ ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਬੋਲਦੇ ਹਾਂ, ਹੁਣ ਚਲੋ ਮੈਂ ਇੱਕ ਓਵਰਆਲ ਪਹਿਲਾਂ ਦੱਸਦੀ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਕੀ ਮਤਲਬ ਹੈ ਕਿ ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਕੁਛ ਬੋਲਦੇ ਹਾਂ ਤੇ ਆਪਣੇ ਬੋਲਣ ਦੇ ਲਹਿਜੇ ਤੋਂ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜਾਂਦਾ ਕਿ ਆਪਾਂ ਕਿਸ ਵੇ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਕਿਸ ਟੋਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੰਦੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਜਿੱਦਾਂ ਕਿ ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਰਿਟਨ ਮੀਨਸ ਕਿ ਰਾਈਟਿੰਗ ਵਿੱਚ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਰਾਈਟਿੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਉਹਦੇ ਪਿੱਛੇ ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਕੁਛ ਸੈਂਟੈਂਸ ਲਿਖਿਆ ਕਿਤੇ ਫੁੱਲ ਸਟੋਪ ਲਗਾ ਦਿੱਤਾ, ਕਿਤੇ ਆਪਾਂ ਕੁਐਸਚਨ ਮਾਰਕ ਲਗਾ ਦਿੱਤਾ, ਜਾਂ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਕਿ ਆਪਾਂ ਐਕਸਕਲਾਮੇਸ਼ਨ ਮਾਰਕ ਲਗਾ ਦਿੱਤਾ, ਕਿ ਆਪਾਂ ਇਹ ਮਾਰਕਸ ਜਿਹੜੇ ਪੰਕਚੁਏਸ਼ਨ ਮਾਰਕਸ ਜਿਹੜੇ ਆਪਾਂ ਯੂਜ਼ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਇਹ ਦੱਸਣ ਦੇ ਲਈ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਉਹਨੂੰ ਰੀਡ ਕਰੇਗਾ ਉਹਨੂੰ ਸਮਝ ਆ ਜਾਏ ਕਿ ਆਪਾਂ ਕਿਸ ਵੇ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਕਿਸ ਟੋਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਲੇਕਿਨ ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਬੋਲਦੇ ਹਾਂ, ਬੋਲਣ ਦੇ ਬਾਅਦ ਆਪਾਂ ਇਹ ਥੋੜ੍ਹੀ ਹੈ ਕਿ ਆਪਾਂ ਇੱਕ ਸੈਂਟੈਂਸ ਬੋਲਿਆ ਹੀ ਇਜ਼ ਅ ਬੋਆਏ, ਉਸ ਬਾਅਦ ਆਪਾਂ ਬੋਲਿਆ ਫੁੱਲ ਸਟੋਪ, ਇਜ਼ ਹੀ ਏ ਬੋਆਏ, ਉਸ ਬਾਅਦ ਕੁਐਸਚਨ ਮਾਰਕ, ਆਪਾਂ ਬੋਲਦੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਹੀਂ ਬੋਲਦੇ ਨਾ। ਉਹ ਕਿੱਥੋਂ ਦੂਜਾ ਬੰਦਾ ਸਮਝੇਗਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੋ, ਕਿਸ ਟਾਈਮ ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜੇ ਆ ਤੁਹਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਬੋਲਣ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਵੇ ਹੈ ਉਹ ਪੋਲਾਈਟ ਹੈ, ਕਿਸ ਟਾਈਮ ਤੁਸੀਂ ਗੁੱਸੇ ਵਿੱਚ ਐਂਗਰੀ ਜਾਂ ਤੁਸੀਂ ਅਗਰੈਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੋਲ ਰਹੇ ਹੋ, ਉਹ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਉੱਥੋਂ ਸਮਝ ਆਏਗੀ ਤੁਹਾਡੀ ਇਹਨਾਂ ਤਿੰਨ ਐਲੀਮੈਂਟਸ ਤੋਂ, ਤੁਸੀਂ ਕਿਸ ਚੀਜ਼ ਉੱਤੇ ਸਟ੍ਰੈਸ ਦੇ ਰਹੇ ਹੋ, ਕਿਸ ਵਰਡ ਦੇ ਉੱਤੇ ਸਟ੍ਰੈਸ ਦੇ ਰਹੇ ਹੋ, ਤੁਹਾਡੀ ਪਿਚ ਕੀ ਹੈ, ਇੰਟੋਨੇਸ਼ਨ ਕੀ ਹੈ, ਉਸ ਚੀਜ਼ ਦੇ ਉੱਪਰ ਉਹ ਬੇਸਡ ਹੋਏਗੀ। ਸਟ੍ਰੈਸ ਦਾ ਮਤਲਬ ਕੀ ਹੈ ਕਿ ਕਿਸੇ ਪਰਟੀਕੁਲਰ ਵਰਡ ਦੇ ਉੱਤੇ ਸਟ੍ਰੈਸ ਦੇਣਾ। ਜਿੱਦਾਂ ਕਿ ਮੈਂ ਗੱਲ ਕਰਾਂ ਫੋਰ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ, ਹਾਂਜੀ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਯੂਅਰ ਬੁੱਕ, ਦਿਸ ਇਜ਼ ਯੂਅਰ ਬੁੱਕ। ਹੁਣ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਦੇਖੋ ਆਪਾਂ ਕਿਸੇ ਪਰਟੀਕੁਲਰ ਵਰਡ ਦੇ ਉੱਤੇ ਪ੍ਰੋਪਰ ਸਟ੍ਰੈਸ ਦੇਵਾਂਗੇ ਤਾਂ ਉਹਦੇ ਮੀਨਿੰਗ ਨੂੰ ਵੀ ਚੇਂਜ ਹੋ ਜਾਏਗਾ। ਦਿਸ ਇਜ਼ ਯੂਅਰ ਬੁੱਕ, ਦਿਸ ਇਜ਼ ਯੂਅਰ ਬੁੱਕ, ਮੇਰਾ ਸਟ੍ਰੈਸ ਕਿੱਥੇ ਆਇਆ, ਯੂਅਰ ਦੇ ਉੱਤੇ। ਦਿਸ ਇਜ਼ ਯੂਅਰ ਬੁੱਕ, ਇਹ ਤੁਹਾਡੀ ਬੁੱਕ ਹੈ। ਹੁਣ ਇਸੇ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਜੇ ਮੈਂ ਮੇਰਾ ਜਿਹੜਾ ਸਟ੍ਰੈਸ ਹੈ ਮੈਂ ਲੈ ਕੇ ਆਵਾਂ ਫਸਟ ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ, ਦਿਸ ਦੇ ਉੱਪਰ, ਦਿਸ ਇਜ਼ ਯੂਅਰ ਬੁੱਕ। ਠੀਕ ਹੈ, ਦੋਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਹਿਣ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੇਖਿਆ ਜਾਵੇ, ਇੱਥੇ ਮੈਂ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਯੂਅਰ ਬੁੱਕ, ਇਹ ਤੁਹਾਡੀ ਬੁੱਕ ਹੈ, ਦਿਸ ਇਜ਼ ਯੂਅਰ ਬੁੱਕ, ਇਹ ਤੁਹਾਡੀ ਬੁੱਕ ਹੈ। ਦੋਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਹਿਣ ਦੇ ਵਿੱਚ ਡਿਫਰੈਂਸ ਆ ਗਿਆ। ਪਹਿਲੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਕਹਿ ਰਹੀ ਕਿ ਇਹ ਤੁਹਾਡੀ ਹੀ ਬੁੱਕ ਹੈ, ਔਰ ਦੂਜੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਕਹਿ ਰਹੀ ਕਿ ਇਹ ਵਾਲੀ ਬੁੱਕ ਜਿਹੜੀ ਇਹ ਤੁਹਾਡੀ ਬੁੱਕ ਹੈ। ਕਿ ਦੋਨਾਂ ਵਿੱਚ ਡਿਫਰੈਂਸ ਕਲੀਅਰ ਹੋ ਗਿਆ ਕਿ ਇੱਕ ਸਟ੍ਰੈਸ ਦੇ ਨਾਲ ਇੱਕ ਜਿਹੜਾ ਆਪਣਾ ਬੋਲਣ ਦਾ ਵੇ ਹੈ ਉਹ ਚੇਂਜ ਹੋ ਜਾਂਦਾ, ਆਪਣੇ ਬੋਲਣ ਦਾ ਮੀਨਿੰਗ ਚੇਂਜ ਹੋ ਜਾਂਦਾ। ਠੀਕ ਹੈ, ਪਿਚ, ਪਿਚ ਔਰ ਇੰਟੋਨੇਸ਼ਨ ਕੁਛ ਹੱਦ ਤੱਕ ਇੱਕੋ ਜਿਹੇ ਮੀਨਸ ਕਿ ਆਲਮੋਸਟ ਸਿਮਿਲਰ ਹੀ ਹੁੰਦੇ ਹੈ। ਪਿਚ ਜਿਹੜੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਪਿਚ ਦਾ ਵੀ ਲੈਣਾ ਦੇਣਾ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਆਪਣੀ ਵੋਇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਉਤਾਰ ਚੜਾਵ ਆਉਂਦੇ ਹੈ ਨਾ, ਵੋਇਸ ਕਦੋਂ ਉੱਪਰ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਕਦੋਂ ਨੀਚੇ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਆਪਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਪਿਚ। ਇੰਟੋਨੇਸ਼ਨ ਵੀ ਉਹੀ ਚੀਜ਼ ਹੈ ਕਿ ਆਪਣੀ ਜਿਹੜੀ ਬੋਲਣ ਦੀ ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਸੈਂਟੈਂਸ ਸਪੀਕ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਜਾਂ ਬੋਲਦੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਉਤਾਰ ਚੜਾਵ ਆਉਂਦੇ ਆ ਉਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਇੰਟੋਨੇਸ਼ਨ। ਪਿਚ ਔਰ ਇੰਟੋਨੇਸ਼ਨ ਡਿਫਰੈਂਸ ਕੀ ਹੈ, ਪਿਚ ਜਿਹੜਾ ਆ ਉਹ ਵਰਡਸ ਨਾਲ ਰਿਲੇਟਡ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਔਰ ਇੰਟੋਨੇਸ਼ਨ ਆਪਣੀ ਪੂਰੀ ਸਪੀਚ ਨਾਲ ਰਿਲੇਟਡ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਇਹਨਾਂ ਦੋਨਾਂ ਦੀ ਇੱਕ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਦੇਣਾ ਚਾਹੂੰਗੀ। ਆ ਵਰਡ ਹੈ ਓ ਰੀਅਲੀ, ਠੀਕ ਹੈ, ਐਕਸਕਲਾਮੇਟਰੀ ਵਰਡ ਹੈ, ਸੈਂਟੈਂਸ ਹੋ ਗਿਆ ਓ ਰੀਅਲੀ। ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ ਮੈਂ ਇਹਨੂੰ ਬੜੇ ਹਾਈ ਟੋਨ ਦੇ ਨਾਲ ਬੋਲਦੀ ਹਾਂ, ਓ ਰੀਅਲੀ ਕੀ ਕਹਿਣ ਦਾ ਮਤਲਬ ਹੋਇਆ, ਓ ਰੀਅਲੀ ਕਿ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਆਪਣੀ ਜਿਹੜੀ ਮੀਨਸ ਕਿ ਸਡਨ ਐਕਸਪ੍ਰੈਸ਼ਨ ਜਿਹੜਾ ਮੈਂ ਇੱਕ ਦਿੱਤਾ ਤੇ ਇਸੇ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਜੇ ਮੈਂ ਹੋਰ ਬੋਲਾਂ ਓ ਰੀਅਲੀ। ਕਹਿਣ ਦਾ ਮਤਲਬ ਦੋਨਾਂ 'ਚ ਡਿਫਰੈਂਸ ਕੀ ਹੋਇਆ ਕਿ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਪਹਿਲਾਂ ਉਹ ਵਰਡ ਬੋਲਿਆ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਮੇਰੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਐਕਸਾਈਟਮੈਂਟ ਸੀ ਬੋਲਣ ਦੇ ਲਈ, ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਸੈਕਿੰਡ ਟਾਈਮ ਬੋਲਿਆ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਸੀ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਬੋਰਡਮ ਸੀ ਕਿ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਪਤਾ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਸੀ ਕਿ ਇਹ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਉਹ ਚੀਜ਼ ਪਸੰਦ ਨਹੀਂ ਆਈ। ਤੇ ਉਹ ਕਹਿਣ ਦਾ ਮਤਲਬ ਕਿ ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਉਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਇੰਟੋਨੇਸ਼ਨ, ਕਿ ਆਪਣੇ ਬੋਲਣ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਪਿਚ ਜਿਹੜੀ ਚੇਂਜ ਹੁੰਦੀ ਹੈ
ਕਿਤੇ ਉਹ ਹਾਈ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਕਿਤੇ ਉਹ ਲੋ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਇੰਟੋਨੇਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਆਪਣੀ ਰਾਈਜ਼ਿੰਗ ਟੋਨ ਇਹ ਟੋਨ ਨਾਲ ਰਿਲੇਟਡ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਕਿਤੇ ਆਪਣੀ ਟੋਨ ਰਾਈਜ਼ਿੰਗ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿਤੇ ਫਾਲ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਫਾਲ ਰਾਈਜ਼ ਹੈ ਤੇ ਇਹਦਾ ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ ਜਿਹੜੀਆਂ ਆਪਣੀ ਟੋਨ ਜਿਹੜੀਆਂ ਉਹ ਆਉਂਦੀਆਂ ਇਹ ਆਪਣੇ ਹੋ ਗਏ ਸਪੀਚ ਦੇ ਐਲੀਮੈਂਟਸ ਅੱਗੇ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਏਮਸ ਆਫ ਸਪੀਕਿੰਗ ਸਕਿੱਲ ਆਪਾਂ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਸਿਖਾਉਣੇ ਕਿਉਂ ਹੈ ਸਪੀਕਿੰਗ ਆਪਣਾ ਏਮ ਕੀ ਹੈ ਕੀ ਓਬਜੈਕਟਿਵ ਹੈ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਸਕਿੱਲ ਸਿਖਾਉਣ ਦਾ ਦ ਮੇਨ ਓਬਜੈਕਟਿਵ ਆਫ ਸਪੀਕਿੰਗ ਸਕਿੱਲ ਇਜ਼ ਟੂ ਡਿਵੈਲਪ ਐਨ ਅਬਿਲਿਟੀ ਇਨ ਦ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਟੂ ਇਫੈਕਟਿਵਲੀ ਪ੍ਰੈਜੈਂਟ ਦੇਅਰ ਫੀਲਿੰਗਸ ਕਿ ਪਹਿਲਾਂ ਜਿਹੜਾ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਕਿ ਪਹਿਲਾਂ ਆਪਣਾ ਕੀ ਮੇਨ ਏਮ ਹੈ ਕਿ ਬੱਚਾ ਜਿਹੜਾ ਇਫੈਕਟਿਵਲੀ ਆਪਣੀ ਫੀਲਿੰਗਸ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਆਈਡੀਆਜ਼ ਨੂੰ ਐਕਸਪ੍ਰੈਸ ਕਰ ਪਾਏ ਦੈਟ ਦੇ ਕੈਨ ਮੇਕ ਅ ਕੰਸਾਈਜ਼ ਪ੍ਰੈਜੈਂਟੇਸ਼ਨ ਆਫ ਆਲ ਦਾ ਫੈਕਟਸ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਵੀ ਫੈਕਟਸ ਉਹ ਉਹਦੇ ਅੰਦਰ ਹੈ ਮੀਨਸ ਕਿ ਜੋ ਆਈਡੀਆਜ਼ ਜੋ ਵੀ ਫੈਕਟਸ ਨੂੰ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਉਹਨੂੰ ਇਫੈਕਟਿਵਲੀ ਬੋਲਣਾ ਸਿੱਖੇ ਕਿ ਕਿੱਦਾਂ ਉਹ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਐਕਸਪ੍ਰੈਸ ਕਰ ਪਾਏਗਾ ਕਈ ਵਾਰ ਆਪਾਂ ਕੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਕੁਛ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਆਪਣੇ ਇੱਦਾਂ ਦੇ ਹੁੰਦੇ ਜਿਹਨਾਂ ਦੇ ਕੋਲ ਬਹੁਤ ਨੌਲੇਜ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਨੌਲੇਜ ਬਹੁਤ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਉਹ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹੈ ਹਰ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੋਂ ਹਰ ਪਾਸੇ ਨੌਲੇਜ ਲੈਣਾ ਉਹ ਪਸੰਦ ਕਰਦੇ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਉਹਨਾਂ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਕੀ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਉਹ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਐਕਸਪ੍ਰੈਸ ਨਹੀਂ ਕਰ ਪਾਉਂਦੇ ਜਦੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਓਪਰਚੁਨਿਟੀ ਦਿੱਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਐਕਸਪ੍ਰੈਸ ਕਰਨ ਦੀ ਉਹ ਉਸ ਟਾਈਮ ਤੇ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਐਕਸਪ੍ਰੈਸ ਨਹੀਂ ਕਰ ਪਾਉਂਦੇ ਉਹ ਕਿਉਂ ਹੁੰਦਾ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਸਪੀਕਿੰਗ ਸਕਿੱਲ ਹੈ ਉਹ ਉਨੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆਪਾਂ ਕਹੀਏ ਕਿ ਉਹ ਪੂਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਡਿਵੈਲਪ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਤੇ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਇੱਕ ਸਹੀ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਐਕਸਪ੍ਰੈਸ ਕਰਨਾ ਸਿਖਾਉਣ ਦੇ ਲਈ ਬੱਚੇ ਦੀ ਸਪੀਕਿੰਗ ਸਕਿੱਲ ਨੂੰ ਡਿਵੈਲਪ ਕਰਨਾ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਟੂ ਇਨਕਲਕੇਟ ਅ ਸੈਂਸ ਆਫ ਸੈਲਫ ਕੌਨਫੀਡੈਂਸ ਬਾਈ ਰਿਮੂਵਿੰਗ ਹੈਜੀਟੇਸ਼ਨ ਕਹਿਣ ਦਾ ਕੀ ਮਤਲਬ ਹੋਇਆ ਉਹੀ ਗੱਲ ਜਿਹੜੀ ਮੈਂ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਪਹਿਲਾਂ ਕਹੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਿਹੜੀ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਦਿੱਤੀ ਕਿ ਇੱਕ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਕੁਛ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਹੈਜੀਟੇਸ਼ਨ ਹੈ ਉਹ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਐਕਸਪ੍ਰੈਸ ਨਹੀਂ ਕਰ ਪਾ ਰਿਹਾ ਜੇ ਆਪਾਂ ਉਹਦੀ ਸਪੀਕਿੰਗ ਸਕਿੱਲ ਨੂੰ ਇੰਪਰੂਵ ਕਰਾਂਗੇ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਵਾਰ ਵਾਰ ਓਪਰਚੁਨਿਟੀਜ਼ ਦੇਵਾਂਗੇ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਐਕਸਪ੍ਰੈਸ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ ਤਾਂ ਬੱਚਾ ਜਿਹੜਾ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਆਈਡੀਆਜ਼ ਨੂੰ ਪੂਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਐਕਸਪ੍ਰੈਸ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਕਰ ਪਾਏਗਾ ਮੈਥਡਸ ਆਫ ਇਨਹੈਂਸਿੰਗ ਸਪੀਕਿੰਗ ਸਕਿੱਲ ਕਿਹੜੇ ਮੈਥਡਸ ਦੇ ਨਾਲ ਆਪਾਂ ਜਿਹੜੇ ਆ ਆਪਣੀ ਸਕਿੱਲਸ ਨੂੰ ਇਨਹੈਂਸ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਬੱਚੇ ਦੀ ਸਕਿੱਲ ਨੂੰ ਇਨਹੈਂਸ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਸਪੀਕਿੰਗ ਸਕਿੱਲ ਨੂੰ ਇਨਹੈਂਸ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਆ ਜਾਂਦਾ ਸਟੋਰੀ ਟੈਲਿੰਗ ਕਿ ਸਟੋਰੀ ਟੈਲਿੰਗ ਦਾ ਕੰਪੀਟੀਸ਼ਨ ਹੋ ਜਾਏਗੀ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਆ ਕੇ ਕਹੋ ਕਿ ਕੋਈ ਸਟੋਰੀ ਆ ਕੇ ਸੁਣਾਏ ਰੋਲ ਪਲੇ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਕੋਈ ਰੋਲ ਦੇ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਉਹਨੇ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਆ ਕੇ ਉੱਥੇ ਪਲੇ ਕਰਨਾ ਸਪੀਚ ਐਂਡ ਕਨਵਰਸੇਸ਼ਨ ਸਪੀਚ ਦਾ ਕੋਈ ਟੋਪਿਕ ਦੇ ਦਿਓ ਕਨਵਰਸੇਸ਼ਨ ਕਰਵਾ ਲਓ ਕੋਈ ਪਰਟੀਕੁਲਰ ਟੋਪਿਕ ਦੇ ਦਿਓ ਕਿ ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ ਟੋਪਿਕ ਤੁਸੀਂ ਕਨਵਰਸੇਟ ਕਰਨਾ ਸਿਮੂਲੇਸ਼ਨ ਹੋ ਗਿਆ ਕਿ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਦੇ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਉਹਦੇ ਆਈਡੀਆਜ਼ ਵਗੈਰਾ ਦੱਸਣ ਲਈ ਕਿਹਾ ਜਾਏ ਪਿਕਚਰਸ ਹੋ ਗਈ ਆ ਪਿਕਚਰਸ ਲਗਾ ਕੇ ਉਹਨੂੰ ਡਿਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰਨ ਲਈ ਕਿਹਾ ਜਾਏ ਡਿਬੇਟ ਹੋ ਗਿਆ ਡਿਸਕਸ਼ਨਸ ਹੋ ਗਈ ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਮੈਥਡਸ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਥਰੂ ਜਿਹੜੇ ਆ ਆਪਾਂ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਇੰਪਰੂਵ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਸਪੀਕਿੰਗ ਨੂੰ ਇੰਪਰੂਵ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਅੱਗੇ ਆਪਣੀ ਨੈਕਸਟ ਆ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਥਰਡ ਸਕਿੱਲ ਰੀਡਿੰਗ ਸਕਿੱਲ ਰੀਡਿੰਗ ਸਕਿੱਲ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਨੋਰਮਲ ਸਿੰਪਲ ਸੈਂਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਕੀ ਹੋ ਗਈ ਇਟ ਰੈਫਰਸ ਟੂ ਦਾ ਅਬਿਲਿਟੀ ਟੂ ਰੀਡ ਰਿਟਨ ਲੈਂਗੁਏਜ ਕਿ ਰਿਟਨ ਲੈਂਗੁਏਜ ਜੋ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਉਹਨੂੰ ਰੀਡ ਕਰਨ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਅਬਿਲਿਟੀ ਹੈ ਉਹ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਰੀਡਿੰਗ ਸਕਿੱਲ ਈਜ਼ੀਐਸਟ ਐਂਡ ਸਿੰਪਲੈਸਟ ਵੇ ਟੂ ਐਕਵਾਇਰ ਨੌਲੇਜ ਕਿਉਂ ਈਜ਼ੀਐਸਟ ਜਾਂ ਸਿੰਪਲੈਸਟ ਹੈ ਜਸਟ ਉਹਨੂੰ ਪੜ੍ਹਨਾ ਹੈ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਆਪਾਂ ਉਹਨੂੰ ਸਮਝਣਾ ਹੈ ਤੇ ਇਸ ਲਈ ਇਹ ਈਜ਼ੀ ਵੇ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਕਿਸੇ ਵੀ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਸਮਝਣ ਦੇ ਲਈ ਕਿਸੇ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਐਕਵਾਇਰ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ ਲੈਂਗੁਏਜ ਨੂੰ ਐਕਵਾਇਰ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ ਇੰਪੋਰਟੈਂਸ ਕੀ ਹੈ ਰੀਡਿੰਗ ਸਕਿੱਲ ਦੀ ਰੀਡਿੰਗ ਇਜ਼ ਹੈਲਪਫੁਲ ਇਨ ਦਾ ਅਟੇਨਮੈਂਟ ਆਫ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਲੈਣ ਦੇ ਲਈ ਰੀਡਿੰਗ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੈਲਪਫੁਲ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਆਪਾਂ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਤਾਂ ਹੀ ਲੈ ਸਕਦੇ ਨਾ ਜੇ ਆਪਾਂ ਪੜ੍ਹਨਾ ਸਿੱਖਾਂਗੇ ਜੇ ਕਿਸੇ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਪੜ੍ਹ ਪਾਵਾਂਗੇ ਤਾਂ ਹੀ ਆਪਾਂ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਆਪਾਂ ਰਿਸੀਵ ਕਰ ਪਾਵਾਂਗੇ ਰੀਡਿੰਗ ਸਕਿੱਲ ਇਜ਼ ਮੀਨਸ ਆਫ ਲਰਨਿੰਗ ਥਰੂ ਬੁੱਕਸ ਇੰਟਰਨੈਟ ਐਕਸੈਟਰਾ ਰੀਡਿੰਗ ਸਕਿੱਲ ਹੈ ਕੀ ਹੈ ਇਹ ਮੀਨਸ ਆਫ ਲਰਨਿੰਗ ਹੈ ਲਰਨ ਕਰਨਾ ਅੱਜ ਦਾ ਆਪਾਂ ਟਾਈਮ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਮਾਡਰਨ ਟਾਈਮ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਮਾਡਰਨ ਐਰਾ ਜਿਹੜਾ ਆ ਬਹੁਤ ਐਡਵਾਂਸ ਹੈ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਇੰਟਰਨੈਟ ਹੈ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਹੈ ਅੱਜ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਕਿਸੇ ਵੀ ਟੋਪਿਕ ਤੇ ਕੁਝ ਪਤਾ ਕਰਨਾ ਹੋਵੇ ਆਪਾਂ ਇੰਟਰਨੈਟ ਤੇ ਜਾ ਕੇ ਸਰਚ ਕਰਾਂਗੇ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਉਸ ਟੋਪਿਕ ਬਾਰੇ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਸਾਰੀ ਉਹਦੀ ਜਿਹੜੀ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਹੈ ਉਹ ਆ ਜਾਏਗੀ ਹੁਣ ਉਹ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਆ ਤਾਂ ਗਈ ਉਹਨੂੰ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਕਦੋਂ ਯੂਜ਼ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਜੇ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਉਹਨੂੰ ਪੜ੍ਹਨਾ ਆਉਂਦਾ ਜੇ ਆਪਾਂ ਉਹਨੂੰ ਰੀਡ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਜੇ ਆਪਾਂ ਉਹਨੂੰ ਰੀਡ ਕਰ ਸਕਾਂਗੇ ਤਾਂ ਹੀ ਆਪਾਂ ਜਿਹੜੇ ਉਹਨੂੰ ਐਕਵਾਇਰ ਕਰ ਸਕਾਂਗੇ ਤਾਂ ਹੀ ਆਪਾਂ ਉਸ ਨੌਲੇਜ ਨੂੰ ਜਿਹੜੇ ਆ ਯੂਜ਼ ਕਰ ਸਕਾਂਗੇ ਆਪਾਂ ਉਸ ਨੌਲੇਜ ਨੂੰ ਲੈ ਸਕਾਂਗੇ
ऑब्जेक्टिव्स की होंगे है रीडिंग स्किल दे टू अवेकन द टेंडेंसी ऑफ सेल्फ स्टडी बाय रीडिंग कि रीडिंग की है रीडिंग अपनी हेल्प करती है सेल्फ स्टडी वास्ते आप किसी चीज़ को चंगी तरह रीड कर सकते हैं अपने को रीडिंग स्किल अच्छी है तो वह मतलब की है आप जी सेल्फ स्टडी ईजीली कर सकते हैं बैठ के जो भी टाइम है आप ईजीली पढ़ के अपने जो कॉन्सैप्ट है वह क्लीयर कर सकते हैं स्टूडेंट लर्न करेक्ट प्रोनंसीएशन साउंड प्रॉपर फोर्स एटसेट्रा कि रीडिंग के थ्रू जेडे है करेक्ट प्रोनंसीएशन एक्चुअली इतने करेक्ट प्रोनंसीएशन ही आना चाहिए मेरे अकॉर्डिंग इतने करेक्ट स्पेलिंग्स आना चाहिए कि करेक्ट स्पेलिंग्स बच्चा सीख सकता है प्रोनंसीएशन तो चलो सीखेगा ही लेकिन प्रोनंसीएशन सिखाने के लिए पहले उन्हें बोल के भी सुनाना पड़ेगा साउंड सीखता है उसके प्रॉपर फोर्स कितने लगाने कितने नहीं ये चीज़ सीखता है रीडिंग इनक्रीजिज वोकैबुलरी ऑब्वियसली है आप रीड करा नवे नवे वर्ड्स तो गो थ्रू होवे और नवे वर्ड सीखा तो अपनी जी वोकैबुलरी है वो इनक्रीज होएगी टाइप्स ऑफ रीडिंग इतने आप गल की टाइप्स ऑफ रीडिंग अपने को है फोर टाइप्स ऑफ रीडिंग फर्स्ट वन इज लाउड रीडिंग साइलेंट रीडिंग इंटेंसिव रीडिंग एंड एक्सटेंसिव रीडिंग लाउड रीडिंग मैं थोड़ा पहला भी एग्जाम्पल दिखती सी कि लाउड रीडिंग की होंगी है जो सपोज अपनी जी प्राइमरी क्लासेस होंगी है ठीक है उदे विच एक बच्चा या एक टीचर जिहड़ा वो बोलता है बाकी बच्चे सारे जोर जोर नाल उहदे पिछे बोलते हैं उन्हूं आपां कहिंदे आ लाउड रीडिंग लाउड रीडिंग नॉर्मली क्लासेस दे विच जिहड़ी लाउड रीडिंग हो सकती है क्लासेस तो बाहर लाउड रीडिंग जिहड़ी है वो पॉसीबल नहीं होंदी और ये सिर्फ छोटी क्लासेस दे विच ही जिहड़ी आपां कहिए कि प्राइमरी क्लासेस है उन्हां विच ही जिहड़ी इह अपने लागू हो सकती है दूजी क्लासेस दे विच आपां कहिए सीनियर क्लासेस विच आपां लाउड रीडिंग नूं करिए तां सीनियर क्लासेस दे विच लाउड रीडिंग जिहड़ी हेल्पफुल नहीं होंदी साइलेंट रीडिंग साइलेंट रीडिंग साइलेंटली बैठ के पढ़ना रीड करना ना साइलेंटली रीड करना उन्हूं आपां कहिंदे आ साइलेंट रीडिंग जिहड़ी अपनी सीनियर क्लासेस है जां आपां कहिए सेल्फ स्टडी जिहड़ी होंदी है वह किहदे थ्रू होंदी है साइलेंट रीडिंग दे थ्रू हुण आ जाइए इंटेंसिव रीडिंग और एक्सटेंसिव रीडिंग दे इंटेंसिव रीडिंग होंदी है कि इंटेंसली किसी चीज़ को पढ़ना डीपली किसी चीज़ को पढ़ना कि उसके हर एक मीनिंग दे विच जाना उनू डीपली किसी चीज़ को पढ़ना वो अपनी हो जाते इंटेंसिव रीडिंग एक्सटेंसिव रीडिंग उसके ओपोजिट हो जाता है उसके ओपोजिट किदा हो जाता है कि ये आप ओवरऑल मीनिंग चकते हैं कि है ये आप लाइन टू लाइन इंटेंसिव के आप लाइन टू लाइन पढ़िया बिटवीन द लाइनस पढ़िया कि यदा मीनिंग की है कि होर मीनिंग यदा हो सकता है एक्सटेंसिव के आप ओवरऑल उठाने हैं कि यदा ओवरऑल एक व्यू की है ये की सेंट्रल आइडिया की दिता गया वो अपनी आ जाती है एक्सटेंसिव रीडिंग नेक्स्ट अपनी आ गई जी अपनी लास्ट स्किल है दैट इज राइटिंग स्किल राइटिंग स्किल सबनों पता है लिख के अपने आप में एक्सप्रैस करना दैट इज द राइटिंग स्किल मेक रिटन कम्यूनिकेशन इफेक्टिव कि राइटिंग स्किल की किच हेल्प करती है राइटिंग स्किल अपनी हेल्प करती है अपने रिटन कम्यूनिकेशन इफेक्टिव बनाने के लिए मेक्स यू एबल टू एक्सप्रैस योर सेल्फ इन वर्ड मैं उही गल पहला की कि अपने आप को एक्सप्रैस करन दा रिटन फॉर्म दे विच एक्सप्रैस करन दा तरीका अपना की है राइटिंग स्किल उसलिए अपनी राइटिंग स्किल दे विच एफिशिएंट होना जरूरी है क्वालिटीज ऑफ गुड राइटिंग की क्वालिटीज होनी चाहिए एक चंगी राइटिंग के लिए सब तो पहला है क्लैरिटी ऑब्वियसली है कि क्लीयरली लिखा जाएगा ता ही दूसरा बंदा उन्हें समझ पाएगा ता ही दूसरा बंदा उन्हें डीकोड कर पाएगा कोहिजिवनेस कोहिजिवनेस वर्ड बनया कोहिजन तो कोहिजिवनेस बनया कोहिजन तो कोहिजन का मतलब की होंगे चीजा जोड़ना चीजा जोड़ना वैसे अपनी एक साइंस की एक कह लो कि एक टॉपिक है कोहिजिवनेस का मतलब की है इंग्लिश लैंग्वेज की गल करिए या राइटिंग की गल करिए राइटिंग में कोहिजिवनेस का मतलब की है कि जो आप कोई सेंटेंस लिख रहे हैं कोई पैराग्राफ लिख रहे हैं उन्होंने जोड़े एलीमेंट्स है उन्होंने एलीमेंट्स आप यूज करने हैं ताकि वह प्रॉपर जी है उन्होंने एक बॉन्ड जोड़ा बन सके मीनिंग जोड़ा है वह पढ़न वाले क्लीयर हो सके कि वह किस वे न किया गया है प्रॉपर ग्रैमर यूज करनी है प्रॉपर हर प्रॉपर जगह से जी पंक्चुएशन मार्क्स लगाने हैं कितने कॉमा की जरूरत है कितने इनवर्टेड कॉमास की जरूरत है या आप ये गल कही कि केड़े वर्ड्स आप प्रॉपर उस यूज करने लैक्सीकली केड़े वर्ड्स यूज करने हैं कंजंक्शंस केड़ियां यूज करनी है ताकि उन्होंने एक आपस जो बॉन्ड है वह सेंटेंसिस बन सके वह आपस को रिलेट कर सकन
लॉजिकली हुण ये तो है नहीं कि रिटन आप कुछ भी वर्ड्स लिखते जाइए तो वह कुछ सेंटेंस बन जाएगा। राइटिंग स्किल का मतलब की है कि वो कुछ लॉजिक भी होना चाहिए। एक सेंटेंस मैं लिख रही हूँ, सेंटेंस के कोई मीनिंग भी निकलना चाहिए। बिना किसी मीनिंग तो कुछ मैं लिखदा वो अपनी जी प्रॉपर राइटिंग स्किल नहीं हो सकती। ऑब्जेक्टिव्स ऑफ राइटिंग स्किल की ऑब्जेक्टिव्स है राइटिंग दे, स्टूडेंट्स कैन राइट लिजिबल आर्टिकल्स। लिजिबल आप जी गल की कि लिजिबल होने चाहिए बच्चे, जो अपना मेन एम है कि बच्चे लिजिबली लिखना सीख सके, कि बच्चा पता होगी कोई मीनिंगफुल चीज जी लिख के प्रजेंट कर सके। कैन राइट द राइट स्पैलिंग ऑफ वर्ड्स। राइटिंग स्किल का एक जो मेन एम यह भी है कि बच्चा वो सही स्पैलिंग जी वर्ड्स की सही स्पैलिंग सीख सके, लिख सके। विल बी एबल टू यूज ग्रामेटिकल लैंग्वेज। राइटिंग ता ही अपनी सक्सैसफुल होगी जे बच्चे ग्रामर की नॉलेज है, जे वो ग्रामेटिकली करैक्ट सेंटेंसिस लिखेगा फिर ही राइटिंग जी है वह प्रॉपर डिवेलप होएगी। कैन यूज स्टॉप साइंस एप्रोप्रिएटली। हूँ आप गल करिए कि जो आप कोई पैराग्राफ लिख रहे हैं, लैटर लिख रहे हैं, हूँ मैं ही इज इतने फुल स्टॉप लगाता, ए बॉय इतने क्वेश्चन मार्क लगा दा, ही इज फिर फुल स्टॉप गोइंग टू। हूँ मेरे जेडे पंक्चुएशन मार्क्स है इन्होंने जगह पर आ रहे हैं, इन्हों का कोई फायदा है? ये तो कोई मीनिंग क्लीयर होएगा नहीं। कि सही जगह पर जोड़े साइंस है उन्होंने यूज करना फिर ही जो सेंटेंस का मीनिंग क्लीयर होएगा। अदरवाइज सेंटेंस का मीनिंग नहीं बनेगा तो अपनी राइटिंग जी कोई भी अपना राइटिंग स्किल बच्चे एफिशिएंट नहीं कर पावे। बच्चे राइटिंग स्किल सिखाने का मतलब की है, हर चीज सिखानी है, ग्रामेटिकली करैक्ट वर्ड लिखाना, सेंटेंसिस लिखाना सिखाना है, उन्होंने पंक्चुएशन मार्क्स भी प्रॉपर यूज करने सिखाने हैं। अपना लास्ट टॉपिक है सब स्किल्स ऑफ रीडिंग एंड सब स्किल्स ऑफ राइटिंग। सब स्किल्स ऑफ रीडिंग, रीडिंग दिया अगे सब स्किल्स की है। प्रेडिक्शन, प्रेडिक्शन दे विच की है कि रीड करन तो पहला उदे टाइटल तो आपां एक प्रेडिक्शन लगा ली कि इहदे विच आ चीज हो सकती है, एक आइडिया जिहड़ा कह लो अनुमान जिहड़ा आपां कह लो वह लगा के चलते हैं, वह अपना हुंदा है, वह अपनी स्किल आ जाती है प्रेडिक्शन की स्किल। नैक्सट है इनफरिंग। इनफरिंग जिदा मैं इंटेंसिव रीडिंग की भी गल की, इनफरिंग का मतलब की है तुसी सुनिया होएगा देखा होएगा कि कई बार आपां नूं रेफरेंस टू कॉन्टेक्सट दिते हुंदे ना, कि आपां नूं पोएम दीआं जां प्रोज दीआं दो तीन लाइनां दे दित्तियां गईआं, नीचे क्वेश्चन पुछे हुंदे आ। कई बार आपां नूं इह किहा जांदा है एक्सप्लेन दीज लाइन्स, एक्सप्लेन दीज बिटवीन द लाइन्स। बिटवीन द लाइन्स का मतलब की है कि एक तां ओह मीनिंग जिहड़ा कि राइटर ने जां जिहड़ा पोएट ने अपने थ्रू लिखिया, एक ओह मीनिंग जो तुसी उहदे अकॉर्डिंगली अडैप्ट करते हो कि थानू लगता है कि उसका मीनिंग आ चीज़ जी आदा मीनिंग हो सकता है, उस चीज़ में मीनस की समझना वह होंगी है इनफरिंग। सिर्फ एक नहीं जोड़े होर पॉसिबल मीनिंग्स है उन्होंने भी रीड करना, दैट इज द इनफरिंग। स्कीमिंग एंड स्कैनिंग। स्कीमिंग की होंगी है ओवरऑल जिदा आप गल की सेंट्रल आइडिया की ना, कि एक चीज़ में आप पढ़ लिया ओवरऑल आप इन्नी डिटेल के नहीं कि एक एक मीनिंग लैके नहीं चले, उदा एक ओवरऑल व्यू चक ले कि ओवरऑल आइडिया निकलिया है, ये आ चीज़ जी है दिती गई है। जिदा कि आप नॉवल्स वगैरह पढ़ते हैं वो गल करिए। स्कैनिंग, स्कैनिंग की है तुम जो स्कैनिंग दैप्स वगैरह भी यूज करते हो, स्कैनिंग की ऐप यूज करते हो तो पूरे पूरे डॉक्यूमेंट में स्कैन करेगा ना। स्कैनिंग का मतलब इतने भी यही है कि हर चीज़ में डीपली स्कैन करना, हर चीज़ में हर वर्ड में डीपली समझना, उसके मीनिंग्स को लेके चलना। नॉर्मली जो आप कही कि आप बच्चे एक चैप्टर रीड करवाया, चैप्टर रीड करवा के आप बच्चे क्वेश्चन आंसर दें कि वह उन्होंने क्वेश्चन के आंसर्स दे, वो क्वेश्चन के आंसर बच्चा क्यों कदों दे सकेगा जे वो पूरे के पूरे चैप्टर चंगी तरह रीड करेगा, चंगी तरह समझेगा। इसी तरह अपनी सब स्किल जी राइटिंग की आ जाती है, उस पहली आती है ट्रांसक्राइबिंग। ट्रांसक्राइबिंग कि उन्होंने जो दिता है उन्होंने ट्रांसक्राइब करना, उन्होंने लिखना है, उन्होंने हर चीज़ में मीनस की एज इट इज जो आप करना, दैट इज ट्रांसक्राइबिंग। पैराफ्रेजिंग, पैराफ्रेजिंग एक अपनी लैंग्वेज इतने तो आप एज इट इज जो वर्ड्स है उन्होंने यूज कर रहे हैं, पैराफ्रेजिंग की है अपनी लैंग्वेज जी आप यूज करनी, अपनी लैंग्वेज अपना जो आइडिया देना, कि जिदा आप एक पैराग्राफ दे दिता गया आप पढ़ के अपने अकॉर्डिंग की मेन है उन्होंने एक अपनी लैंग्वेज लिख दिता, उन्होंने आप कहने पैराफ्रेजिंग। सो
ਆਪਾਂ ਅੱਜ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਚਾਰ ਸਕਿੱਲਸ ਦੀ, ਲਿਸਨਿੰਗ, ਸਪੀਕਿੰਗ, ਰੀਡਿੰਗ ਔਰ ਰਾਈਟਿੰਗ ਦੀ। ਇਹ ਬਹੁਤ ਹੀ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਟੌਪਿਕ ਹੈ ਆਪਣੀ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਪੈਡਾਗੋਜੀ ਦਾ, ਕਿ ਆਹ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸਕਿੱਲਸ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਸਕਿੱਲਸ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਆਪਾਂ ਕੋਈ ਵੀ ਲੈਂਗੁਏਜ ਨਹੀਂ ਸਿੱਖ ਸਕਦੇ। ਆਪਾਂ ਕੋਈ ਵੀ ਲੈਂਗੁਏਜ ਸਿੱਖਣੀ ਹੈ ਉਹਦੇ ਲਈ ਆਹ ਸਕਿੱਲਸ ਹੋਣੀਆਂ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ, ਔਰ ਇਹ ਸਕਿੱਲਸ ਕਦੀ ਵੀ ਇਕੱਲੀਆਂ ਨਹੀਂ ਚੱਲਦੀਆਂ, ਹਮੇਸ਼ਾ ਇੰਟੀਗ੍ਰੇਟਡ ਹੁੰਦੀਆਂ, ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਦੇ ਨਾਲ ਚੱਲਦੀਆਂ। ਆਪਾਂ ਜੇ ਕਹੀਏ ਕਿ ਆਪਾਂ ਲਿਸਨਿੰਗ ਨਾ ਕਰੀਏ, ਸਪੀਕਿੰਗ, ਰੀਡਿੰਗ, ਰਾਈਟਿੰਗ ਕਰ ਲਈਏ, ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਕਿਸੇ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਸਿੱਖ ਸਕਾਂਗੇ? ਨਹੀਂ। ਜੇ ਆਪਾਂ ਕਿਸੇ ਵੀ ਲੈਂਗੁਏਜ ਨੂੰ ਲਰਨ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਸਿੱਖਣਾ ਹੈ, ਤਾਂ ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਇਹ ਚਾਰੋ ਸਕਿੱਲਸ ਦਾ ਹੋਣਾ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ। ਸੋ ਦਿਸ ਵਾਜ਼ ਆਲ ਅਬਾਊਟ ਆਰ ਟੂਡੇਜ਼ ਟੌਪਿਕ। ਥੈਂਕ ਯੂ।